ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਤਮਾਮ ਦੇਸ਼ ਔਰ ਵਿਦੇਸ਼ 'ਚ ਬੈਠੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਲਾਈਵ ਫੋਨਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੂਬਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਉਪਦੇਸ਼ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਹੈ, ਅਤੇ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਰੂਬਰੂ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਹਾੜੀ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਰੱਖੜੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਲੱਖਾਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਦੋਸਤੋ, ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਾਡੀ ਫੌਜ ਨੂੰ, ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਾਡੇ ਫੌਜੀਆਂ ਨੂੰ, ਸਲਾਮ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ 73ਵਾਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਜੋ ਮਹਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਨਮੁੱਖ ਕਰਵਾਈਏ, ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਰੁ ਕਰਵਾਈਏ। ਸਾਡੇ ਫੋਨ ਨੰਬਰਸ ਜੋ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਫੋਨ ਕਾਲਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਧੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਫੋਨ ਨੰਬਰਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ, ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, 0181 2841 4261, 0181 2841 4264। ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ ਕਾਲਸ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਝਾਵਾਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹੇਗਾ। ਦੋਸਤੋ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਨਾਮ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੀ ਘੰਟਾ ਪਹਿਲਾਂ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਦਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਜਜ਼ਬਾ ਹੈ, ਜੋਸ਼ ਉਹ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਫੌਜ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ, ਸਾਡੇ ਫੌਜੀਆਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਅਧੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਕਦੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਇਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਵਾਈਏ। ਸੋ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਮੁਰਾਦ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਜਨਰਲ JS ਢਿੱਲੋਂਹੁੜਾ ਦੀ। ਸਰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੂਬਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਇਸ ਦਿਹਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਰ। ਜੇ ਮੈਂ ਢਿੱਲੋਂ ਸਰ ਹੁਣਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੁਣਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵਿਸ਼ਿਸ਼ਟ ਸੇਵਾ ਮੈਡਲ ਵੀ ਮਿਲ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਕਾਰੀ ਅਵਾਰਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਰਮੀ ਪਰਸਨਲਸ ਦੇ ਲਈ। ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤਜ਼ਰਬੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿੱਦਾਂ ਇਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਅਸੀਂ ਪਰਤ ਦਰ ਪਰਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਹੋਣ, ਖਿਆਲਾਤ ਹੋਣ, ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਾਲ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਂਝੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਰ, ਜੇ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਅਟਾਇਰ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਮੈਡਲ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਇੰਨੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਹਨ। ਜਦੋਂ ਸਰ ਨੇ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਪੈਰ ਪਾਇਆ ਸੀ, ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਸਰ ਦੇ ਮੈਡਲਸ 'ਤੇ ਗਈ ਸੀ। ਸਰ, ਇਹਨਾਂ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ, ਕੀ ਇਹ ਮੈਡਲ ਕਿਸ ਤੋਂ ਇੰਨੇ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਨੇ? ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮੈਡਲ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ, ਜਿਹਦੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਹੈ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਜੈ ਹਿੰਦ। ਔਰ ਅੱਜ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਦਿਹਾੜੇ 'ਤੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿੰਨੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਭੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਔਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬੜੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਰੱਖੜੀ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ, ਬਿਕੋਜ਼ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਦੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਰੱਖੜੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਜੀ ਜੀ, ਮੈਡਲ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਜੀ ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਮੈਡਲ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਹ ਸਰਵਿਸ ਵਾਲੇ ਵੀ ਪਹਿਨਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਕੇ ਪਹਿਨਦਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਸਰਵਿਸ ਕੀਤੀ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਅਵਾਰਡਸ ਮਿਲੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰਾ ਸੀ ਦੱਸਿਆ ਵਿਸ਼ਿਸ਼ਟ ਸੇਵਾ ਮੈਡਲ, ਇਸੇ ਸੀਰੀਜ਼ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਤਿ ਵਿਸ਼ਿਸ਼ਟ ਸੇਵਾ ਮੈਡਲ, ਹਾਇਰ ਪਰਮ ਵਿਸ਼ਿਸ਼ਟ ਸੇਵਾ ਮੈਡਲ, ਯੁੱਧ ਸੇਵਾ ਮੈਡਲ, ਉੱਤਮ ਯੁੱਧ ਸੇਵਾ ਮੈਡਲ, ਵੀਰ ਚੱਕਰਾ, ਪਰਮ ਵੀਰ ਚੱਕਰਾ, ਸੇਨਾ ਮੈਡਲ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਦਿਖਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸਰਵਿਸ ਕੀਤੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਹਾਈ ਐਲਟੀਟਿਊਡ ਸਰਵਿਸ ਕੀਤੀ, ਓਵਰਸੀਜ਼ ਸਰਵਿਸ ਕੀਤੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਕਿਸਮ ਦਾ ਸੋਲਜਰ ਸੋਲਜਰ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਇੱਕਦਮ ਰਿਕਾਰਡ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਸਰਵਿਸ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਬਟ ਹੁਣੇ ਆਰਮੀ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਸੈਂਕਸ਼ਨ ਆਈ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਗ੍ਰੈਂਡਫਾਦਰ ਦੇ, ਜਿਹਨੇ ਫਸਟ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਅਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਸਰਵਿਸ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਦੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਮੈਡਲ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਆ ਵੀ ਇੱਕ ਸੈੱਟ ਅਸੀਂ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਵੀ ਲਗਾ ਲਓ, ਕਈਆਂ ਦੇ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ, ਮੇਰੀ ਜਿੱਦਾਂ ਪੰਜਵੀਂ ਪੁਸ਼ਤ ਹੁਣ ਫੌਜ ਸਰਵ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪੜਦਾਦਾ ਜੀ ਫਸਟ ਵਰਲਡ ਵਾਰ 'ਚ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਮੈਡਲ ਲਗਾਉਣਾ ਬੜਾ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਮ ਜਨਤਾ ਵਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਕੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੀਨਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿ ਚੌਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪ ਲਗਾਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਰ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀ ਕਿ ਸਰ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮੈਡਲ ਨੇ ਉਹ ਲਗਾਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਰਲਡ ਵਾਰ 1 ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਪੰਜਵੀਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਨਰਲੀ ਪਹਿਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਵੀ ਕਈਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰਕੇ ਇਸ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੋ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕਰਕੇ, ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕੰਪਲਸ਼ਨ ਸੀ, ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਜਜ਼ਬਾ ਸੀ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਪੈਸ਼ਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਏ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ, ਇਟ ਇਜ਼ ਏ ਪੈਸ਼ਨ। ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਹੜੀ ਆਰਮੀ ਸਰਵਿਸ ਡਿਫੈਂਸ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਆਰਮੀ ਨੇਵੀ ਏਅਰਫੋਰਸ ਜਾਂ ਦੂਸਰੀਆਂ ਪੈਰਾਮਿਲਟਰੀ ਫੋਰਸਿਸ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਪੈਸ਼ਨ ਨਾਲ ਸਰਵਿਸ ਕਰੇ ਤਾਂ ਹੀ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਮੈਂ ਫੌਜ 'ਚ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਪੈਟੀ ਅਫਸਰ ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ ਨੇਵੀ 'ਚ, ਬਿਕੋਜ਼ ਸਾਡੇ ਗ੍ਰੈਂਡਫਾਦਰ ਘਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੈਠਣ ਦਿੰਦੇ, ਮੈਂ ਡਿਪਲੋਮਾ ਕੀਤਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਭਰਤੀ
तो मेरी टोटल वो नेवी के भर्ती 41 ईयर जी बहुत घट लोगों का नसीब होंगी है और मैं एज एन ऑफिसर कमिशन होकर 39.5 साल सर्विस की अराउंड 40 ईयर कह लो 40 दहाके फौज एज अफसर रहे हो। हाँ पर एक दिन भी ऐसा नहीं हो जब मैं मलाल हो कि मैं क्यों आया फौज से आ तकलीफ है बच्चों की पढ़ाई डिस्टर्ब होंगी है या फैमिली लाइफ कुछ थोड़ा उपर थले आती है बट ये जो पैशन है मैं चाहना किदा विश करदा अज दे आजादी दिहाड़े दिवस ते कि बच्चे द्वारा जज्बा आवे और खास करके पंजाब जिन्हों असी स्वॉर्ड आर्म ऑफ इंडिया कहने बिल्कुल बिल्कुल ते अगर उत्थे साडा शौक थोड़ा खत्म हुंदा जा रहा है ते मैं विश करदा परमात्मा नूं कि बच्चों के साडे द्वारा क्योंकि फौज की सर्विस करना मेरे हिसाब नाल पुन नाले फलिया बिल्कुल बिल्कुल देश सेवा भी कर रहे हो ते अपना अच्छा रुजगार भी है। और एक सब तो रिस्पैक्ट की गल कह लिए जे आपां पैशन है रिस्पैक्ट है अर्निंग है और देश की सेवा भी है। और सर जे असी फौजियां दी गल करिए तो असी जंगां दी गल ना करिए तो मेरी अज दी जिहड़ी इंटरव्यू है ए अधूरी रहेगी है ना। तो तुसी कदों कदों तुहानूं मौका मिलिया देश की सेवा करन दा जंगां दे जरिए काफ़ी जंगां होईयां ने क्योंकि मैं दसना चाहवांगी दर्शकां नूं कि साडे दर्शक साडे जिहड़े गैस ने अज दे अपने जिंदगी दे 7 दहाके 70 वरे जिहड़े ने उह पूरे कर चुके ने ते काफ़ी इहदे समें दौरान जंगां भी होईयां ने। और सर किहड़ियां किहड़ियां जंगां नूं तुसी हिस्सा रहे हो? देखो असी पहले तो जंगा बारे पूरा सुनते रहे हैं तो मेरे पड़दादा जी पूरे हो गए बट मेरे दादा जी जिहड़े सीगे उन्होंने छोटे ब्रदर भी उन्होंने नाल ही सी इटली अज तक पता नहीं लगा सानू कित्थे वो पूरे हुए आ उन्होंने मेरे पा मैडल ऑफ ऑनर्स भी हैगे आ। अच्छा फौज सेवा करदे कह लो कि फर्स्ट वर्ल्ड वार च ठीक है जी वो इको ही पलटन सीगे पंजाब रेजिमेंट उन्होंने गेटवे ऑफ जो इंडिया गेट है दिल्ली उत्ते नाम भी लिखे है तो साड़ी तो कुछ मैं कहना मैं ही नहीं जिहड़ी फौज हर पंजाबी नू एक ऐसा जज्बा हुंदा कि वह जानते हैं जंगा बारे हूँ असी रिसेंटली देखते हैं इंडियन आर्मी के उस सारागढ़ी तो लैके इजराइल च हाइफा की वॉर हुई है बार जिते जिते इंडियन आर्मी ने बहुत एक्सेल किया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर सैकेंड वर्ल्ड वॉर तो इंडिया की बहुत मेजर कंट्रीब्यूशन सी। तो मैं जे अपना करा तो मेरा जन्म ही 49 का है ठीक है तो इसलिए जो 48 इंडिया पाकिस्तान कुछ हो असी मिस कर गए पर उस तो बाद सिंस मेरा पिंड माणको हैगा मैं अपने नूं बड़े माण नाल दसदा कि मैं मझां चारदे हुए अफसर बनया तो बाकी करदे जनरल बन गए वह किस्मत है हार्डवर्क है जो भी इहनूं कह लो साडे महापुरशां की कृपा बजुर्गों की कृपा। तो मैं 62 और 65 की जिहड़ी वॉर हैगी आ वो मैं अपने पिंडों बैठ के देखी बिकॉज साडा आदमपुर हवाई अड्डे के बाहर पिंड पैंदा। अच्छा जी ठीक है। फिर उदों मैं पढ़दा सी कॉलेज असीं 62 च उत्थे फेंसिंग असीं जिहड़े ट्रुप्स जांदे सी उन्होंने चाहिए सी देख 71 च मैं आप बांग्लादेश वार दे विच आप जड़िया युद्धों की गल असी कंटिन्यू करते हैं तो इंटरप्ट करने के लिए माफ़ी साढ़े दर्शक काफ़ी देर तो फोन कॉल की वेट कर रहे हैं देखते हैं की कहना चाहते हैं। हैलो जी स्वागत है जी प्रोग्राम रूबरू दे विच। हाँ जी थैंक यू मैडम जी हाँ जी सर जी नमस्कार नमस्कार जी नमस्कार। हाँ जी सर जी बड़ी खुशी आई थोड़े सीने ते जड़े मेडल लगे देख के मन बहुत खुश होया। मैं सर जी हाँ जी मैं ये पूछना चाहना सब तो पहला मेडल जेड़ा थोड़े लग्या सी किहड़े साल च कदों लग्या सी ते किस तरह तुहानूं खुशी आई सी? देखो पहला मेडल मेरे सीने ते लग्या सीगा जदों मेरी पोस्टिंग इमीडिएटली कमीशन तो बाद हुई चाइना बॉर्डर ते तो साढ़े एक मैडल मिलता जी असी हाई एल्टीट्यूड कहीदा जैसे बर्फ वाला इलाका वो अलग मैडल है जिहड़ा असी देखते हैं पहाड़ी जी बनी हुआ ना नीली नीली ये हाई एल्टीट्यूड दिखाता तो जे उदा नॉर्मल फील्ड एरिया जाओ बॉर्डर जाओ एक वो भी मेरे मैडल गया उन्होंने असी फील्ड सर्विस मैडल कहीदा तो मैनू ये दोनों इकट्ठे मैडल मिल गए थे। तो एक मैडल जब पहला मिलता एक साल बाद बहुत खुशी होंगी फिर लगता है मैं अच्छ सोल्जर बन गया बिल्कुल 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 फिर लड़ाई का मैडल मिले तो फिर कहते सोने तो सुहागा हो जाता क्योंकि मैं 71 वार च गया उदो सिर्फ 1.5 साल सर्विस सी असी 410 अपने कोर्स के सके जो असी हूँ 1970 च कमीशन हो गए 2020 असी गोल्डन जुबली मना रहे हैं और सिर्फ 1.5 साल की सर्विस से वो तो ज़्यादा की खुशी होती कि एक फुल फ्लैज जंग जी 1971 की जी इंडिया ने बहुत जीती जिन्होंने कहते 93,000 प्रिजनर ऑफ वॉर ले सके उस पहला महावीर चक्र है मेरा बैचमेट से सैकेंड लैफ्टिनेंट SS सामरा और उस दे विच सानू आई थिंक 15 तो 20 साढ़े नाल दे साथी विछड़ गए जिन्होंने जिंदगी दी मतलब शहीदियां पा गए। हाँ शहीदियां पा गए बट जिहड़े मैडल्स है जो साढ़े वीर चक्रा महावीर चक्रा मैं दस्सिया वो सवार च पहला साडा सीगा सामरा फिर वीर चक्रा सेना मैडल शौर्य चक्रा इदां दे होर काफ़ी मैडल है तो ये जी बड़ी खुशी वाली गल हुंदी जिहड़े सज्जे हत्थ मेरे लगे हुआ कलरा साहब
ये मेरे ग्रैंडफादर दे फर्स्ट वर्ल्ड वार और सेकंड वर्ल्ड वार दे क्योंकि हुण गवर्नमेंट ने सानू अलाउ करता कि अपने एनसेस्टर दे मेडल असीं लगा सकदे आ खास खास मौकियां ते ये सिर्फ उत्साह दिंदा है जिद्दां बिल्कुल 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 अज मैं 15 अगस्त दा अटेंड कर रहा सी इत्थे जलंधर ही बच्चे आगे सेल्फियां लेंदे आ फोटो खिचाउंदे ते तुसीं बहुत माण वाली गल आ कि जे चलो फिल्म स्टार्स अपनी जगह ने पर जे एक इन्नी वड्डी मैं एक दसना चाहांगी कि सर ना टेक्निकली जे असीं गल करिए लेफ्टिनेंट जनरल दा रैंक जिहड़ा है बहुत वड्डा है सो तुसीं दसोगे थोड़ा टेक्निकली की है कित्थों शुरुआत हुंदी होगी जनरली आम जनता दे लई फौजी फौजी हुंदा बट सर दा रैंक काफ़ी उपर है सर दसोगे इहदा हायरार्की देखो ये अगर ऑफिसर दे मैं दस्सिया कि मैं ते नेवी च भी 6 महीने रहा जिहड़ा पैटी ऑफिसर जिदा नायब सूबेदार हुंदा फौज दे विच बट जे ऑफिसर तो शुरू करिए मैं मतलब साढ़े टाइम ते सैकंड लैफ्टिनेंट हुंदा सी जिहड़ा एक स्टार नाल शुरू हुंदे सी अजकल साढ़े बच्चे लैफ्टिनेंट कमिश्नर दो स्टार दा बिकॉज़ ओह कुछ क्वालीफाइड हुंदे आ फिर उस तों बाद सैकंड लैफ्टिनेंट बाद लैफ्टिनेंट कैप्टन मेजर लैफ्टिनेंट कर्नल फिर कर्नल ब्रिगेडियर मेजर और जनरल ते काफ़ी परमात्मा की कृपा रही ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਤੇ ਝੋਲੇ ਚ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਚ ਰੋਟੀਆਂ ਉਹ ਮੱਝਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਛ ਫੜ ਕੇ ਛੱਪੜ 'ਚ ਵੜ ਜਾਣਾ ਉਹ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਸੀਗੀ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਪਿੰਡ ਦਾ ਪਲਿਆ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਤੇ ਝੋਲੇ 'ਚ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨੇ 'ਚ ਰੋਟੀਆਂ ਉਹ ਮੱਝਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਰਨਾ ਸਵੇਰੇ ਰਿੜਕਣਾ ਦੁੱਧ ਰਿੜਕਣਾ ਪਾਣੀ ਕੱਢਣਾ ਉਹ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਨੈਚੁਰਲ ਤੇ ਸਾਡੇ ਉਦੋਂ ਫਿਟਨੈਸ ਜਿਹੜੀ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਸੀਗੀ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਅਗਰ ਕਿਤੇ ਕਾਲਜ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਵੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਪਿੰਡੋਂ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਤੱਕ ਸਾਈਕਲ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮਤਲਬ 16 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਪਰ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮਾਹੌਲ ਬਦਲਦਾ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆਪਣੀ ਕੁਛ ਕੋਸਟ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਜਾਂਦੇ ਪਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਫਿਟਨੈਸ ਆਪ ਰੱਖਣ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਮੌਕੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੱਸਣਾ ਮੇਰੇ ਰੈਂਕ ਦੇ ਇਸਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਸਰਵਿੰਗ ਰੈਂਕ 'ਚ ਉਹ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਲੋਕ ਆਪੇ ਹੀ ਗੂਗਲ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਆ ਹਾਈਐਸਟ ਰੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕਾਊਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਬਿਕੋ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਮ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਹਾਇਰ ਰੈਂਕ 'ਤੇ ਮਤਲਬ ਦੇਖੋ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਅਜੇ ਵੀ ਇੰਨਾ ਮਾਣ ਹੈਗਾ ਬਿਲਕੁਲ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਟਾਈਮ ਉਹਦਾ ਦੱਸਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਜਾਣਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਹੈ ਫੌਜ 'ਚ ਫਿਟਨੈਸ ਐਜ ਯੂ ਸੈਡ ਇਜ਼ ਦਾ ਫਸਟ ਥਿੰਗ ਫਿਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਸੈਕਿੰਡ ਥਿੰਗ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਅੱਗੇ ਟਾਈਮ ਹੈ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਖੁਦ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਤੋਂ ਹਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਕਾਲਜ 'ਚ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਆ 21-22 ਸਾਲ ਦੇ 23 ਦੇ ਪੁੱਛੀ ਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾਈਫ ਬਾਰੇ ਅੱਗੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਕਈਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਦਸਾਂ 'ਚ 2-4 ਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਵਾਬ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ NDA ਕਰਨੀ ਹੈ ਫੌਜ 'ਚ ਜਾਣਾ ਸਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੇਟ ਐਂਟਰੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਦਾ ਕੁਝ ਇੱਦਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ NDA ਦੀ ਕੋਈ ਏਜ ਲਿਮਿਟ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੀ ਕੁਝ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਬੱਚੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੱਝਾਂ ਚਾਰਦਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਪਿੰਡ ਦਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਸਭ ਕੁਛ ਪਿੰਡੋਂ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪਰ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੀ ਇੰਨੀ ਪ੍ਰਤਿਭਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕੌਂਸਲਿੰਗ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 20 ਸਾਲ 'ਚ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜੀ NDA ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਇਜ਼ ਆਲਰੇਡੀ ਲੇਟ ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਂਜੀ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਜਲੰਧਰ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਬੜੀ ਇੱਕ ਆਈਕੋਨ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਉਹਨਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਉਹ ਕਰਕੇ ਭਿਜਵਾ ਦਿੱਤੇ ਅਤੇ ਕੌਂਸਲਿੰਗ ਜੇ ਬੜੇ ਨਾਲ ਅਗਰ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਖੁਦ ਹੋਵੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇਸ ਲਈ ਮਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅਕੈਡਮੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਆਰਮਡ ਫੋਰਸਿਸ ਪ੍ਰੈਪਰੇਟਰੀ ਅਕੈਡਮੀ ਉੱਥੋਂ ਪਿਛਲੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਾਲਾਂ 'ਚ 120 ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੱਚੇ ਅਫਸਰ ਬਣ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਜਸਟ ਇਮੈਜਿਨ ਸਰ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿਪੀਟ ਕਰ ਦਿਓ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਸ਼ਾਇਦ ਨੋਟ ਕਰ ਲੈਣ ਚਲੋ ਕਿਸੇ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਹੈ ਨਾ ਨੋਟ ਕਰ ਦਿਓ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਯੂ ਸਟਾਰਟ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਿੰਗ ਫਾਰ ਸੈਨਿਕ ਸਕੂਲ ਯੂ ਨੋ ਇੱਕ RIMC ਹੈ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮਿਲਟਰੀ ਕਾਲਜ ਜਿਹੜਾ ਦੇਹਰਾਦੂਨ ਹੈਗਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਐਵਨਿਊਜ ਥੱਲੇ ਮਤਲਬ NDA ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਸੇ ਸੀਰੀਜ਼ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਆਰਮਡ ਫੋਰਸ ਪ੍ਰੈਪਰੇਟਰੀ ਅਕੈਡਮੀ ਹੈਗੀ ਆ ਇਹ 11th-12th ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ ਇਹਦਾ ਪੰਜਾਬ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਟੈਸਟ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ 11th-12th ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸਕੂਲਾਂ ਕਾਲਜਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਟ੍ਰਿਪ ਲਗਾਓ ਇਹ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਦ ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਮਾਈ ਭਾਗੋ ਅਕੈਡਮੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੁੜੀਆਂ ਲਈ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਉੱਥੇ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਔਰ ਕਮਿਸ਼ਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ +2 ਕੁੜੀਆਂ ਲਈ ਅਜੇ ਹੈ ਨਹੀਂ
तो इस तरह की चीज़ा हूँ ही थोड़े दिन पहले अनाउंस होया हुशियारपुर एक आर्म फोर्स प्रैपरेटरी अकैडमी बन रही है जिहड़ी मैं असी अपने साडे बाबा जी की मेहर ना असी अपनी यूनिवर्सिटी ऑलरेडी चला रहे सी लोअर रैक्स तो भर्ती तो लैके असी हायर और ले भी है साढ़े को दो बच्चे एनसीसी दे रिपब्लिक डे परेड जाए दो छे बच्चे साढ़े फौज चले गए जिन्हें एक लड़की भी एक फोटो भी देखी होनी है तीन बच्चे आर्मी चे दो नेवी चे एक एयरफोर्स नेवी वाला साडा बच्चा वो एनसीसी कैडेट सी क्योंकि एनसीसी एक स्पेशल एंट्री है बिल्कुल ते उहदे विच इस तरह बहुत एवेन्यूज है मतलब उत्ते असीं घंटे वधी गल कर सकदे बिल्कुल बिल्कुल पर गूगल करके अजकल मैं चाहुंदा कि जिहड़े तुसीं सर बहुत वधिया मैनूं खुद नूं इन्हां गल्लां बारे तुसीं जिहड़े कैंप्स दसे ने जां ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट दसे ने बहुत वड्डी लड़कियां दे लई वी लड़कियां दे लई सानूं एज ए नॉर्मल जे असीं गल करिए सानूं नहीं पता सी ना ते बहुत अच्छी गल साडे दर्शक साडे प्रोग्राम रिपीट भी दो तीन वार आंदा जरूर वेखणा किते ना किते बच्चां नूं जिहड़ी छिड़िंग जरूर लगेगी है ना जां कई वार गाइडेंस दी गल हुंदी है सर एक होर बड़ी इंपोर्टेंट गल है कि एनसीसी ते फौज इन्हां दा आपस च किन्ना कु लिंक है या एनसीसी दे जरिए बच्चे फौज च जा सकदे ने या एनसीसी बच्चां नूं फौज च जाण दे लई मोटीवेट कर सकती है जित तक मैं एन सी सी की गल कर रहा कि सिर्फ फौज जाने का मुद्दा ना समझ के यू अगर एज ए परसनैलिटी डिवेलपमेंट ट्रीट करिए बिकॉज एन सी सी का मोटो जो देखे उन्होंने कैप से लिखा होंगे यूनिटी एंड डिसिप्लिन अगर ये दो गल्ल किसी एक बच्चे की जिंदगी आ जाए बच्चा कोई भी परसनैलिटी नॉट ओनली बच्चे तो मेरे ख्याल कोई ऐसा टारगेट नहीं होगा जो अचीव ना कर सकन सो वो एन सी सी करद बच्चे ए सर्टिफिकेट करते हैं बी करते हैं सी करते हैं सी सर्टिफिकेट आर्मी विंग होवे नेवी एयरफोर्स होवे उन्हें एक स्पेशल एंट्री बी होंदी है ओपन तो कर ही सकते हैं बट स्पेशल एंट्री दे विच भी वो अपना जा सकते हैं तो उहदे विच एन सी सी बहुत फायदा करती है तो आई थिंक होर गाइडेंस लिए अपने अपने एन सी सी अज मैं इत्थे ग्रुप कमांडर साहब नाल सीगा जलंधर दे मैंने पता लगे इन्हों का ग्रुप इसलिए पंजाब फस्ट आया वेरियस कंपीटिशन जी उन्होंने शूटिंग वगैरह साड़ी यूनिवर्सिटी असंत भाग सिंह यूनिवर्सिटी की है तो इस तरह सारे इंस्टीट्यूट इंट्रस्ट लैन तो बहुत होर भी आले दुआले यूनिवर्सिटी कॉलेज बच्चे जा रहे हैं होर कॉलेज या यूनिवर्सिटीज वाले तो किसी तरह थोड़ी कोई गाइडेंस लेना चाहो गाइड कर सकते हो एनसीसी के लिए उन्होंने कोई यूनिट खोलना हो कई कॉलेज नहीं है नहीं वो तो एनसीसी अथॉरिटीज के ग्रुप हेड कोड उन्होंने अप्रोच करो वो वैकेंसी की वेटिंग लिस्ट होंगी है ठीक है एनसीसी अथॉरिटीज खुद हेल्प कर देंगे ठीक है तो साढ़े अज मैं मिले ग्रुप कमांडर साहब बहुत एनर्जेटिक है साढ़े तो चीफ मिनिस्टर साहब ही मतलब फौजी है हूँ देखो पिछले बजट से मानसा भी कोई स्कूल सैनिक स्कूल खोलन का सी कि बट एक प्रैक्टिकली आ रही है हुशियारपुर से आर्म्ड फोर्सेस प्रेपरेटरी अकैडमी और मैं बच्चे ये कहना जो टीचर वगैरह कि जाके मोहाली एटलीस्ट दो अकैडमियां देख के आओ साडियां बिल्कुल तो उस तो फिर कुछ लो वो चीज़ा आप कॉलेजों से अपने भी रन कर सकते जो स्कूल तो बच्चों को लैक्चर देना मैं जाना बच्चे ऐ पुछते हैं क्वेश्चन के मैं किसी एक पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी गया लाइक बच्चों मैं कह भी फौज क्यों नहीं जाना कहते जी मर जाते हैं मैं कह भी रोड से किन्ने एक्सीडेंट होंगे कैलकुलेट कर लो बच्चों तो सारी कैलकुलेशन आती है फिर बच्चे कहते हाँ हाँ सर ये तो मैं कह भी जो फौज का मरना जोड़ा है जी वो एक शान नाल तिरंगे च लपेट के तुम कह रहे जो असं फौजियों की गल करिए बहुत वडमुलियां गल् मैं कहनी कि शायद तुम कई जो तीन कहने ना कि साढ़े च दो बड़े ने शायद तुहाडे इस इन्हों लफ्जा सुन के दोबारा सुन के पेरेंट्स या बच्चों के भी शायद कल वो भी कह के असी सर के बारे ये सुन के सुने से बट सर हर फौजी के पिछे एक परिवार होंगे एक वाइफ होंगी है जिन्होंने कई तरह के सैक्रीफाइसिज या तो कई तरह की सपोर्ट होंगी है तो तुहाडी वाइफ तुहाडा परिवार तुहाडे बच्चे किस तरह की सपोर्ट या की कर रहे हैं देखो एक तो अंग्रेजी वैसे भी कहते बिहाइंड एवरी सक्सेसफुल मैन इज अ वूमैन सो वो सारे नो आर्मी होवे सिविल होवे सब जगह एप्लीकेबल है बट आर्मी च खास करके इंपॉर्टेंट हो जाता बिकॉज जब असं बहुत सारे नहीं होंगे कि दूर दूर रह होन साड़ी हर अल्टरनेट पोस्टिंग फील्ड वगैरह च होनी है हार्ड च होनी है छुट्टी एक बार साल च बननी फिर थोड़ा ये डिसकरेजमेंट नहीं हो जानी चाहिए लोगों लिए बड़ी इंजॉयबल लाइफ है साड़ी बट जी मदर नू मैनेज करना पैंता अपने बच्चों मैनी ऑड्स कितने चंगे च एडमिशन नहीं मिले एडमिशन चंगा मिल गया फिर पोस्टिंग आ गई फिर अकोमोडेशन नहीं मिली जल्दी तो पर फैमिली का बहुत रोल है मेरी वाइफ खास करके बिकॉज उन्हें सर्विस कर भी सकते सी मैं कोई सर्विस वालों वो नहीं डिसकरेज करता हुण मेरी डॉक्टर ने लाया वो डेंटिस्ट हैगी है तो वह भी अजे बच्चों पाल रही है तो फैमिली का बहुत रोल हुंदा है तो इस तरह हर माँ का बहुत बड़ा रोल है मैं कहना मेरी माँ बिल्कुल अनपढ़ सी अगर मैंने अफसर बने तो मैं आई थिंक उन्होंने बिकॉज
हर फैमिली दा बट फौज थोड़ा जिहा एक्स्ट्रा हो जाता जी जी। और सर ने शायद भुल गए ने दसना, मैं दस दिन क्योंकि असं परिवार की गल कर रही हैं सर दी, सर अपनी परिवार चो चौथी पीढ़ी ने पंजवीं पीढ़ी इन्हों के बेटा है वो भी आर्मी के अफसर ने, है ना सर, नाराज ही ना हो जाए मेरा जिक्र नहीं किया है ना, नहीं चलो मजाक करते हैं। चलो सर बाकी चीज़ा हूँ थोड़ी दिनचर्या भी कोई ना कोई होगी, चलो फौज की असी गल कर ली, कोई शौक रखते हो इस तो बिना, क्योंकि आर्मी वाले वैसे बहुत स्ट्रिक्ट और बहुत डिसिपलन मने गए ने। देखो आर्मी से पहली गल फिजिकल फिटनेस, असी भावें कोई लेट एक्टिविटी हो फौज जो सानू सवेरे उठना सिखाया ना, जिन्होंने पंजाबी अमृत वेला कहने, बिल्कुल वो साड़ी हेल्थ का महल बेसिक राज रहिंदा। और डिसिप्लिन की कुछ भी हो जाए, सवेरे 5 बजे उठ के पीटी करके फिर टाइम सिर ब्रेकफास्ट करना, टाइम बेशक कितनी एक्टिविटी हो जो फिजिकल फिटनेस का ये रहती है दिनचर्या। और एज एन आर्मी ऑफिसर जब कमीशन भी हो जाने साडे एग्जाम होंदे रहिंदे आ, पार्ट ए पार्ट बी पार्ट सी पार्ट डी, कई लड़के हसदे ने कहिंदे असीं ते पढ़ाई छड्ड के आए सी फौज च, ए ते पढ़ाई जांदे आ, ते उत्थे इस करके अपने बड़ा अपडेट रखना पैंदा विद द मॉडर्न एक्टिविटी। इसलिए साडी आर्मी बड़ी टैक्नीकल आर्मी है, ते बिल्कुल हर इक्विपमेंट जिहड़ा यूज़ करदे बड़ा साइंटिफिक है, सुपर स्पैशलिटी हैगे साडियां। तो मैं दिनचर्या अपनी शुरू करदा चाह पानी बेशक रह जाए जिहड़ा न्यूज़पेपर तो बगैर नहीं सी जी, यस तो वो एक एटीट्यूड बन जाता। दूसरा मैं सारे बच्चों नूं साडे भी कहिंदा हुंदा एक डिसिप्लिन और एटीट्यूड दो वर्ड्स हैगे आ, जे इहनूं फॉलो कर लो लाइफ अपने आप सीधे रस्ते पै जांदी। कोई जरूरी नहीं सब ने जनरल बनना जां सब ने बनना, बिल्कुल बिल्कुल, तुसीं अगर सैटिस्फाइड है अपनी लाइफ च अपने प्रोफेशन नाल ते वो एटीट्यूड मैं देखदा इफ ए इज इक्वल टू 1 बी इज, मैं अपने बच्चे बारे बोर भी होंदे सुन सुन के, ए इज इक्वल टू 1 बी इज इक्वल टू 2 सी इज इक्वल टू 3 एंड जेड इज इक्वल टू 26। डिसिप्लिन और एटीट्यूड का ऐड करो, 100 ऐड हुंदा, दैट मीनस डिसिप्लिन एटीट्यूड ठीक है तुहाडा ते 100% सक्सैस। बिल्कुल बिल्कुल, पढ़ना न्यूज़ पढ़ना बहुत जरूरी है, अपना नॉलेज अपडेट रखना बहुत जरूरी है फौज से खास करके, और एनी प्रोफेशन, एनी प्रोफेशन अजकल तो सर न्यूज़ मतलब अपडेट रहोगे तो सारे फसे, अदरवाइज यू विल बी ऑब्सोलीटेड। मैं बच्चों को कहना असी जो नेट पर पढ़ लेते हैं, मैं कहता तुम अखबार पढ़ के देखो, जो बच्चे को हैबिट पै जाती है अखबार की, बिल्कुल, दैन दे कांट स्टे विदाउट दैट, और उस ते वेरीड होंगे सब्जेक्ट्स। सर एक छोटा जिहा इशू हो रहा है, अपने को समा वैसे घट है, पर ब्रीफ चाहे बट मैं डिस्कस करना चाहूँगी, जिदा कई मुल्कों के कई कंट्रीज के यह मस्ट आ कि किसी भी परिवार के जो 2 साल या 3 साल कोई लड़का या लड़की जो भी उन्होंने है कि फौज जरूर रहेगा, तुम इस किस तरह लेंदे हो या इंडिया के इस किस तरह होना चाहिए? देखो है तो दिस वेरी गुड आइडिया, पर इनू किदा मतलब प्रैक्टिकल शेप देनी है वो बड़ी एक वड्डी, बिकॉज़ साढ़े पॉपुलेशन बहुत है, तो वो गवर्नमेंट कई बार विचार भी करती, लोगों को विचार आते भी रहते जो साढ़े पोलीटिशन या कुछ है, वो अगर हो जाए नथिंग लाइक इट। पर मैं कहना वो जब तक होंगे जी NCC इनू असी संभाल लिया जाए बहुत अच्छी, इट इज़ ए यू नो नैक्सट लाइन ऑफ डिफेंस कि आर्मी तो बाद, तो वो यंग माइंड्स में अगर असं उदा ही डिसिप्लिन करते तो प्राइवेट लाइफ भी बड़े सक्सैसफुल हो जाएंगे। वैसे तो इजराइल गया उत्थे जरूर हैगा कि 10वीं तो बाद बच्चों ने 2 साल करनी है, दैन दे गो टू कॉलेज और कॉलेज टू समथिंग, बिल्कुल कई होर कंट्रीज, पर उत्थे इदां ना उत्थे पॉपुलेशन की घाट है, उन्हां लड़ाई च मैनपावर पूरी नहीं हुंदी साडे ते बहुत बंदे, ते इह अगर इदां दा कुछ हो जाए ट्रेनिंग हो सके बच्चां थोड़ा डिसिप्लिन सीख सकन फौज च, ते बट अगर गवर्नमेंट इदां दा कुछ कंस्ट्रेंट्स दे बावजूद कुछ इदां कर सकन ते बहुत अच्छी गल होएगी। और इस दे नाल सर बहुत सारियां होर समाजसेवी संस्थावां दे नाल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशनस दे नाल सर गरीब बच्चों के लिए कर रहे ने, और जो सैनिक ने शहीद ने उन्हां दे परिवारां दे वी लई कर रहे हो सर, उन्हां दे बारे देखो साढ़े एक मैं एक स्पोर्ट ओवर हीरोज़ करके हैगी है, दिल्ली ऑर्गेनाइज चलती, उन्होंने मैनेज कर रहा मुंडा 28 साल का एक गौरव शुक्ला करके, मैं सोच नहीं सकता कि सिविलियन बच्चा इन्ना वार कैजुअलिटीज़ के बारे लगा है, तो उत्थे हुण साढ़े मोहाली एक हैगी है, तो मतलब जिहड़े शहीद हैं जिहड़े किसी वजह ना रह गए उन्होंने उन्होंने बेनीफिट नहीं मिल सकिया, उन्होंने कोशिश करी दी है। भोगपुर एक साड़ी एक्सरसाइज सोसायटी है, असी लोगों को भर्ती लई अगे अगे मतलब ट्रेन करी दा, सारे सैनिक वेलफेयर बोर्ड कर रहे हैगे आ, तो जिते नहीं इहदी अप्रोच हुंदी असी किते किते इधर कोशिश करी दी है, जिद्दां तुसीं कहा वी साड़ी ते यूनिवर्सिटी चैरिटेबल हैगी आ, पर बच्चों नूं जे एजुकेशन लई मदद दे दिओ सब तो बड़ा गिफ्ट बच्चों लई उही है, इहदी कोशिश करी दी है। एक सरबत दा भला चैरिटेबल ट्रस्ट है, साडे बच्चों नूं स्कॉलरशिप्स दिंदे आ ताकि बच्चे पढ़ सकण। देखो पढ़ाई दा बच्चे नूं गिफ्ट दे दिओ, आई थिंक यू डोंट हैव टू बॉदर। ओके पढ़ाई ਦੇ ਨਾਲ ਸਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਬੋਰਡ ਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਪੋਰਟਸ ਪਰਸਨਸ ਦੀ ਮੈਰਿਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਜਨਰਲ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਸਪੋਰਟਸ ਪਰਸਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਰਿਟ ਹੈ ਸਪੋਰਟਸ ਪਰਸਨ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰਮੀ 'ਚ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਟਨੈਸ ਟੈਸਟ ਵੀ ਮੇਨ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨਾ ਫਿਟਨੈਸ ਦੀ ਵੀ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ ਵੀ। ਫੌਜ ਤੇ ਜੀ ਸਪੋਰਟਸ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਮਹੱਤਤਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਪੋਰਟਸ ਦੀ ਐਂਟਰੀ ਸੈਪਰੇਟ ਹੈ, ਰੋਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸਪੋਰਟਸ ਕੋਟੇ ਦੀ ਭਰਤੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੌਜ 'ਚ ਆ ਗਏ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਦੇਖੋ ਨੋਰਮਲ ਬੰਦਾ ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਸ਼ੂਟਿੰਗ 'ਚ ਬਰੋਂਜ਼ ਮੈਡਲ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕਰਨ ਰਾਠੌਰ ਜਿਹੜੇ, ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਇੰਨੇ ਅਫਸਰ ਜਵਾਨ JCO ਮਤਲਬ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ
गेमां च अलग अलग मैडल्स लैके आए। तुसीं देखो जिन्ने बॉक्सिंग होया कबड्डी है उहदे फौजी किन्ने हुंदे ते पर एक स्पोर्ट्स दा एंट्री भी हैगी है वक्री। सर जाते जाते कोई अजे वैसे तो बहुत प्यारियां गल्लां कीतियां बहुत अच्छी हाँ। मैंने खुद सीखण बहुत कुछ मिलिया जाते जाते कोई अजिही गल या सुनेहा जिहड़ा रह गया होवे तुसीं दर्शकां नाल सांझा करना चाहते हो। हाँ मैं तो थोड़ा एक गीत के द्वारा ही कि ऐ मेरे वतन के लोगो जरा आँख में भर लो पानी जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी और अगे आंदा भी वो जड़े जो लौट के घर ना आए ये कुछ खास टांजा आंदा हर वीर था भारतवासी जड़ा कि बहुत फेमस गाना है ते मैं जो ना बंदे लोगों नू सिर्फ गाना ना सुन के वो थोड़ा एक्ट किया जाए ताकि जड़े शहीद हो रहे हैं शहीद बाहर भी हो गए बट जड़े फौजी शहीद उन्होंने लगे भी असी अगर देश लिए कुछ किया तो सानू देशवासी भी याद रख रहे हैं। जी जी हाँ जी। और सर तुसी लेफ्टिनेंट जनरल जे एस ढिल्लों जी तुसी साडे प्रोग्राम दे विच आए खास तौर पर आज़ादी के दिहाड़े ते आए तुसी इन्नियां वधिया गल्लां और खास करके तुसी अपने तजर्बियां दे नाल नाल अपने बजुर्गों के मैडल भी साडे नाल सांझे कीते पंजवीं पीढ़ी दे विचों तां तुसी फौजियां दी और तुहाडे परिवार दे विचों और इस दे नाल नाल साडे दर्शकों नूं साडे नौजवानों नूं उन्हां दे मां प्यो दे नाल तुसी इन्नी वधिया ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स दे बारे गल्लां सांझियां कीतियां दस्सिया कि किस तरह उह फौज दे विच इक रिस्पैक्ट भी लै सकदे ने और फौज दे विच किस तरह अपनी एंट्री कर सकते हैं। इन्होंने सारे तजर्बों के लिए इन्होंने सारिया गलों के लिए सुझावों के लिए सर तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया दूरदर्शन वालों रूबरू की पूरी टीम के वालों मैं तह दिल एक बार फिर तो तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं भी टीम का धन्यवाद कर दूँ मैं दूरदर्शन का खास करके धन्यवाद कर दूँ क्योंकि मेरे प्रोग्राम तो बहुत कई बंद मैं पहचानते आ गल करते ये मेरा दूरदर्शन ही है कि इन्ने सोहे सोहे प्रोग्राम करते हो एजुकेटिव प्रोग्राम मेरा ये चाह है मैं दिल च कि दूसरे चैनल भी कुछ इदा करते यूथ बहुत एजुकेट हो जाए मैं सोच नहीं सकता इन्नी रीच हैगी है दूरदर्शन प्रोग्राम दी बिल्कुल बिल्कुल कदे मैं गल्लां दे गीत जां दूसरे प्रोग्राम जां लोकी मतलब रिंग करदे आ पता कर लैंदे आ पहला सर उपराला मोटिव यही हुंदा है कि दर्शकां नूं इनफॉरमेशन बहुत मेरा धन्यवाद दूरदर्शन दा और स्टाफ तुसी सारे इन्नी मेहनत कर रहे तो बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत मेहरबानी दूरदर्शन दा बहुत बहुत धन्यवाद श्रोतियां नूं भी मेरा बहुत धन्यवाद। इस दे नाल ही अपनी मेज़बान डॉक्टर उपदेश खिंडा नूं भी दिओ इजाजत खुश रहो आबाद रहो सेहतयाब रहो जय हिंद जय भारत थैंक यू।